एक्चुअली बड़े भैया को सरप्राइज़ देने का हमेशा आदत ही है। तो हम लोग यूजुअली कल के होली पार्टी के लिए आए थे। यूजुअली 5वें दिन होली होता है यहाँ पे, तो उसके लिए आए थे, लेकिन हमेशा की तरह भैया ने सरप्राइज़ दे दिया। ये कैंपर वैन यूजुअली हम इंस्टाग्राम और इसमें ही ज़्यादा देखते हैं, तो इंक्वायरी वगैरह काफ़ी किया था और मतलब खाली वीडियो में ही देखा था कि कैसा है, क्या है। तो आज देखा तो एकदम बढ़िया लग रहा है। एक्चुअली फील भी किया है, तो जंगल का फील और उसके साथ क्लब कैंपर्स का ये एकदम बढ़िया है। फंक्शंस, फीचर्स मतलब एकदम A1 है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सिंह सर, थैंक यू। नहीं, लेकिन ये क्या है, आपकी वजह से इतना एक्सपीरियंस मिल गया और एक सरप्राइज़ मिल गया, और दोनों चीज़ें एक साथ हो गई, तो थैंक यू।